क्या कर रही बेटा? बट को खाना दे रही है? रोटी खाना? अच्छा फिर से दे दो ऊपर से रोटी। अच्छा ओ अच्छे से देगी तब तो वो। अच्छा रहने दो ऊपर ही रहने दो अभी। वो नीचे से नहीं खाता बेटा, उसके जगह पे रखेगी तब ना खाएगा। डालो। ओके। पानी में डाल के नहीं खाएगा वो। अरे वाह, तुम्हारा ऑर्डर मानेगा वो। खाओ। उस जगह इस जगह गिराओ, उस जगह गिराओ, फिर तब वो खाएगा। ठीक है? ओके। हाँ हाँ, गुड गर्ल। तब ना खाएगा पैरट। बोलो खाओ खाओ। तो खा लो। खा गया। ओ शुरू कर दिया, रोटी खाया। वाह। अच्छा उसी पे गिराओ, उस पे गिराओ, उस पे गिराओ, उस पे। धीरे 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 धीरे, प्यार से देते हैं ना, प्यार से देंगे। हम्म हम्म प्यार से देंगे तो तोता खाएगा। वाओ, खत्म। खपात। अच्छे से बोलो। हेलो। पानी? तोता पानी पी लो वहां से। हेलो। हाउ आर यू? गोदी लेगी पैरट को।